राम राम सभी भाइयों को। स्वागत है आपका भारत डेयरी फार्म करनाल पे। आज अपने फार्म से 10 गायें सेल होके जा रही हैं एमपी मध्य प्रदेश के लिए, डिस्ट्रिक्ट बैतूल के लिए। ये 10 गायें सारी ही टॉप से टॉप क्वालिटी की 25 लीटर से लेके 40 लीटर की दूध क्षमता की गायें हैं। ये अपने पास भाई आए थे एमपी से। ये 4-5 दिन इधर उधर घूमे फिर अपने पास आए। ये बहुत ही खुश हुए ये गायें लेकर हमसे। इन्होंने ये गायें 95,000 से लेके 1,40,000 तक की इन्होंने ये गायें ली हैं। सारी गायें प्रेग्नेंट गायें हैं। किसी ने 10 दिन लेने हैं, किसी ने 25 दिन लेने हैं बच्चा देने में, और सारी ही ब्रीड की गायें हैं। इन्होंने ब्रीड की गायें परचेज़ की हैं, तभी रेट अच्छा रेट में और अच्छी ब्रीड में इन्होंने गायें अपने से परचेज़ की हैं। जो ये देख सकते हैं आप, प्रॉपर तरीके से हमने लोडिंग कर दी है। पूरी डॉक्यूमेंट, एफिडेविट, मेडिकल सारा कुछ बना के हमने इन्हें दिया है। ये कस्टमर हमारे पास 3-4 महीने से जुड़े हुए थे, बात कर रहे थे, फिर आज हमारे पास आए। बहुत ही खुश हुए हमसे ये गायें लेके। ऐसी गायें लेने के लिए आप भारत डेयरी फार्म को संपर्क कर सकते हो। धन्यवाद।